होप आप सभी लोग बढ़िया हो गए। तो गाइस आज के ब्लॉग में हम हमारे पीसी के ऊपर बात करने वाले हैं, जिसमें हम गेमिंग विद हमारे ब्लॉग्स की एडिटिंग करने वाले हैं, उसका रिव्यू करने वाले हैं। चलो गाइस बिना देर करते हुए अपन अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस ये हमारा AMD राइजन का कैबिनेट, इसमें प्रोसेसर डला हुआ है i9 12 जनरेशन के सीरीज का। और गाइस इसमें रैम डली हुई है 32 GB की। और गाइस इसमें SSD डली हुई है NVMe की। एंड इसमें मदरबोर्ड लगा है गीगाबाइट का। सो गाइस इसमें ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है गीगाबाइट का GeForce RTX 360। गाइस ये ग्राफिक कार्ड तो बहुत ही ज़्यादा सही है। इसमें पीसी बिल्कुल वीडियो रेंडर करने में बिल्कुल लैग वगैरह नहीं होता, गेमिंग वगैरह सही चलती है। हमारी MI की टीवी 43 इंच की गाइस हमने इसको मॉनिटर बना लिया है। एंड गाइस ये हमारे Zebronic के RGB कीबोर्ड एंड माउस। गाइस इस कैबिनेट में अपन को RGB लाइट मिल जाती है और कैबिनेट के साथ गाइस में वाईफाई का डोंगल मिल जाता है। इसमें गाइस अपन को डोंगल लगाने की जरूरत नहीं होती, वो छोटा सा चिप आता है ना। गाइस ये हमारी MI की LED गाइस हमने इसको मॉनिटर बना लिया है। हमने गाइस कोई मॉनिटर वगैरह बाय नहीं किया था, MI की टीवी बाय की थी, तो गाइस हमने इसको ही मॉनिटर बना लिया है। एंड गाइस हमने इसको मॉनिटर इसलिए बनाया है, इसमें कलर ग्रेड करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती। एंड गाइस एडिटिंग करने में विथ कलर ग्रेड करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है, अमेजिंग तरीके से। और एवरीवन कलर स्पेस का स्टैंडर्ड डायनेमिक रेंज HDR एंड गाइस कलर फॉर्मेट बाई CR 420 एंड गाइस डिप बेट है इसकी 8 बिट। गाइस अपन को मदरबोर्ड में फ्यूचर मिल जाते हैं, एक पावर ऑफ एंड पावर ऑन का स्विच मिल जाता है गाइस मदरबोर्ड में। 3.0 के 8 स्लॉट मिल जाते हैं USB टाइप। एंड गाइस C टाइप पोर्ट मिल जाते हैं गाइस अपन को तो 2। एंड गाइस 4 HDMI पोर्ट मिल जाती है गाइस अपन को इसमें। और एंड गाइस इसमें अपन को वाईफाई वाला एंटीना मिल जाता है, जिसमें अपन को डोंगल लगाने की जरूरत नहीं है। सो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। थैंक फॉर वॉचिंग वीडियो, लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।